हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम बनाएंगे आंवला और हरे धनिए की तीखी और चटपटी चटनी। आंवले को किसी भी रूप में खाया जाए, ये हमेशा फ़ायदेमंद ही होता है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। आंवले की चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 100 ग्राम हरा धनिया ले लिया है और इसी के साथ ही आंवला लिया है। 3-4 आंवला को हमने इस तरीके से पीसेज में कट कर लिया है। और अब हम लेंगे एक मिक्सी जार और ये जो हमने आंवला काट करके रखा था ये हम मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर देंगे और इसी के साथ ही हम हरा धनिया भी डाल देंगे। साथ ही डालेंगे इसमें कुछ मसाले। मसालों में सबसे पहले मैं यहाँ पे डाल रही हूँ 4 से 5 काली मिर्च के दाने और इसके साथ हम डालेंगे 1 पिंच हींग। साथ में डाल रहे हैं 2 से 3 हरी मिर्चें और इसमें डालेंगे 1 टीस्पून जीरा और नमक हम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे। चटनी आसानी से पिस जाए इसके लिए हम इसमें डाल रहे हैं 3 से 4 टेबलस्पून पानी। बस अब हम मिक्सी जार का ढक्कन करेंगे बंद और इसे हमें करना है अच्छे से ग्राइंड। तो लीजिए फ्रेंड्स, आंवले और हरे धनिए की तीखी और चटपटी चटनी बनकर के तैयार है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आंवला हमारी ओवरऑल हेल्थ के लिए काफ़ी बेनिफिशियल है। फ्रेंड्स, अगर आपको आज की मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। साथ ही फैमिली और फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना ना भूलें। आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, मैं वहाँ पर भी रेगुलर अपडेट्स करती रहती हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और भी नई मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।